अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो जी आज कफ रेस्ट सिरप का आपको मैं रिव्यू दूंगा। ये कफ रेस्ट सिरप खांसी के लिए है, खुश्क खांसी, तर खांसी और बलगमी खांसी के लिए बड़ा बेहतरीन सिरप है। और ये मार्केट से बआसानी मिल जाता है। इसकी कीमत भी नॉर्मल है, कोई इतनी ज़्यादा नहीं है, 72 रुपीज़ है। और ये दमे में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। दमे के मरीज़ जो होते हैं वो भी, उनके लिए भी ये बेस्ट है। कफ रेस्ट सिरप का जो इस्तेमाल का तरीका है, वो छोटे बच्चे जो हों वो एक छोटा चम्मच सुबह लें और एक शाम को लें। और जो बड़ा आदमी हो या ख़वातीन हो, वो जो है ना, इसका बड़ा चम्मच एक सुबह और एक शाम को लें। इसका इस्तेमाल का तरीका ये है। कफ रेस्ट सिरप का जो मेन फंक्शन है वो है, जिसको बलगमी खांसी हो, ये बलगमी खांसी को फौरी तौर पे रिमूव कर देता है, ख़त्म कर देता है बलगम को गले से। और फेफड़ों की जो ईयर्स होती हैं उनको खोल देता है। और जिस किसी को खुश्क खांसी हो तो खुश्क खांसी के लिए भी ये बहुत मुफीद है। और किसी को अगर सांस का मसला हो तो वो भी ये कफ रेस्ट सिरप यूज़ कर सकता है। सांस का मसला बलगमी खांसी की वजह से होता है, नालियाँ बंद हो जाती हैं, तो उनके लिए ये बड़ा मुफीद है, बेस्ट है। और अगर किसी का नाक बह रहा है बार बार, तो उसके लिए भी ये कफ रेस्ट सिरप बड़ा बेहतरीन है, मुफीद है। और अगर किसी को गले में ख़राश है या गला ख़राब है, उसके लिए भी ये बेहतरीन सिरप है। तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा आपको ये मेरी आज की वीडियो कैसी लगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ हाज़िर होऊंगा। अल्लाह हाफिज़।